नंबर सीरीज का क्वेश्चन है 27, 31, 40, 56, 81, 117, मार्क ऑफ इंडोकेशन। इस मार्क ऑफ इंडोकेशन पर 4 ऑप्शन में से कौन सा ऑप्शन इस मार्क ऑफ इंडोकेशन पर होगा? आइए हल करते हैं। यहाँ पे 27 से 31 तो 4, 31 से 40 तो 9, 40 से 56 यहाँ 16, यहाँ 56 से 81 यहाँ 25, यहाँ 81 से 17 यहाँ पे 36। आगे जो होगा यहाँ पे देखिए 2 का स्क्वायर है, ये 3 का स्क्वायर है, ये 4 का स्क्वायर है, ये 5 का स्क्वायर है, ये 6 का स्क्वायर है, तो आगे ये कितना होगा? 7 का स्क्वायर। 7 का स्क्वायर 49, यानी 117 में 49 जोड़ेंगे तो कितना आएगा? 166। तो मार्क ऑफ इंटरोगेशन के जहां पे क्या आएगा? 166, जो ऑप्शन ए में दिया है सही हो जाएगा 166।